कभी सोचा है हिचकी क्यों आती है? अचानक हिक्का। लोग कहते हैं हिचकी इसलिए आती है क्योंकि कोई तुम्हें याद कर रहा होता है। ये साइंटिफिक रीजन नहीं है। अब सिंपल साइंस समझते हैं। हिचकी का रीजन होता है डिफ्राम एक मसल है जो लंग्स के नीचे होती है और सांस लेने में हेल्प करती है। कभी कभी डिफ्राम अचानक झटके से कुंठित हो जाता है। इस झटके के साथ थ्रोट के अंदर का फ्लप अचानक बंद हो जाता है। इसी वजह से हिचकी आवाज निकलती है। इसी को हिचकी कहते हैं। ये झटका क्यों लगता है? जब हम बहुत फास्ट या बहुत ज्यादा खाना खा लेते हैं या अचानक ठंडी या गर्म ड्रिंक पीते हैं तो स्टमक फूल जाता है। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स की गैस स्टमक को और ज्यादा एक्सपेंड करती है। फूला हुआ स्टमक डिफ्राम को इरिटेट करता है और नर्व्स के थ्रू डिफ्राम को गलत सिग्नल मिलता है। इसलिए डिफ्राम कंट्रोल से बाहर जाता है और हिचकी आती है। ज्यादा केसेस में हिचकी डेंजरस नहीं होती। जैसे ही नर्व्स काम होती है डिफ्राम नॉर्मल हो जाता है और हिचकी खुद ही रुक जाती है। ये कोई साइन नहीं है कि कोई तुम्हें याद कर रहा। ये सिर्फ मसल्स, नर्व्स और ब्रीदिंग सिस्टम का साइंस है। अगर ऐसी साइंस पसंद आती है तो फॉलो करो, कमेंट में बताओ नेक्स्ट कौन सा टॉपिक समझना है।